अफ्रीका एक जंग लड़ रहा है और ये जंग किसी दुश्मन या देश के खिलाफ नहीं बल्कि डेजर्ट के खिलाफ है। पिछले 100 सालों में सहारा डेजर्ट करीब 10% तक फैल चुका है, धीरे धीरे साउथ की तरफ साहेल रीजन में घुस रहा है। अगर इसे रोका नहीं गया तो ये सेंट्रल अफ्रीका तक फैल सकता है और पूरे के पूरे फार्मलैंड्स और विलेजेस को निगल सकता है। इसे रोकने के लिए अफ्रीकन यूनियन ने हिस्ट्री की सबसे बड़ी एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट्स में से एक की शुरुआत की। इसे कहते हैं ग्रेट ग्रीन वॉल। ये दीवार पूरे महाद्वीप में फैलेगी, सेनेगल से लेकर जिबूटी तक। लेकिन ये सिर्फ ट्रीज लगाने की बात नहीं है, ये है डेजर्टिफिकेशन को रोकने की कोशिश। इस मिशन के तहत 8000 किलोमीटर से भी ज्यादा लंबाई में ड्राउट रेजिस्टेंट ट्रीज लगाए जा रहे हैं, जो मॉइस्चर को पकड़ते हैं, सॉइल को स्थिर करते हैं और बंजर जमीन को फिर से जिंदा करते हैं। अगर ये प्रोजेक्ट पूरा हो गया तो 100 मिलियन हेक्टेयर जमीन को फिर से उपजाऊ बनाया जा सकता है। लाखों लोगों के लिए जॉब्स तैयार होंगी और करोड़ों लोगों की जिंदगी बदल सकती है। लेकिन अभी तक प्रोग्रेस धीमा है और केवल 18% वॉल ही पूरी हो पाई है।